Very good evening, everyone. My name is Pavan Sharma, and friends, I welcome you to Voodoo Stock Trainings. And guys, in this video, we are going to talk about the intraday stocks for Tuesday. Date hoga 6th of August. Day hoga Tuesday. All right. So whatever stocks which I have selected for you, jo stocks mein aapke liye leke aaya hoon, wo already unko main chart analysis unko kar chuka hoon. और चार्ट एनालिसिस से आई कैन फाइंड आउट देयर बाइंग एंड सेलिंग लेवल्स. उससे क्या होता है कि हमें जब चार्ट एनालिसिस करते हैं तो हमें उनका सपोर्ट रेसिस्टेंस ब्रेकआउट्स देयर साइडवेज एंड देयर चेंज इन डायरेक्शन और एनी एवरी स्मॉल थिंग विच कम्स इनटू योर लाइक व्यू वो सिर्फ चार्ट एनालिसिस से ही आप देख पाते हैं. ये आप ऐसे नहीं देख पाएंगे कि आपने जस्ट 5 मिनट्स और 10 मिनट्स का चार्ट्स लिया एंड यू स्टार्ट एनालाइजिंग द ट्रेंड. नो, यू हैव टू गो थ्रू मे बी 1 मंथ 2 मंथ, कभी कभी यू हैव टू गो बैक टू 1 ईयर टू आइडेंटिफाई 1 ट्रेड फॉर टुडे फॉर टुमारो. अगर आज का ट्रेड है तो हो सकता है मुझे 2017 में जाके चेक करना पड़े दैट वेदर दिस ट्रेड इज गुड फॉर अस फॉर टुमारो और नॉट. ये चीज आपको ध्यान रखना है, राइट. चलिए बात करते हैं स्टॉक्स के बारे में. My first pick is ACC Limited. Reason, ACC Limited का ये देखिए 200 moving average का resistance. Okay, जैसे मैंने आपसे कहा था कि every small thing has a reason behind that. So अगर 200 moving average का जो resistance है, अगर ये आपको मिल जाता है, ये breakout हो जाता है 200 moving average का resistance, इसी moving average 200, then a good breakout will happen in the coming time. Right? चलिए देखते हैं इसमें क्या buy करेंगे, क्या sell करेंगे. We have to buy about 1524, all right, and your stop loss has to be 1514. Your first target will be 1540 and second target will be 1550. Agar wo niche dip hota hai, because resistance hai, it might not be successful as well. Agar wo successful nahi hua, then sell it below 1508. Your stop loss will be 1518. Your target will be 1495 and 1485 as the second target. All right. And guys, my next upcoming workshop is in Chennai. Date hai 10th and 11th of August. All right. Venue is Hotel Residency. That will be in Tinagar. And after this, that will be in Bangalore, August 17 and 18. Venue will be Citrus Cunningham on Cunningham Road, Bangalore. And if you have any question for me for about the training, then you can call me or WhatsApp me on 9711411007. Next, Asian Paint. Asian Paint, I have picked today also that agar ye 1525 ke niche trade karta hai, then sell it on intraday. Maine aapko ye Telegram pe bhi provide kiya tha, but it could not reach by the time I was there. Wo trade kar raha tha about 35 only, right? But it does not show that it has made a यहाँ का high और ये high almost same है. So I could say that this can come down, right? And if it comes down, then this also, can you see here? This is going to act as a support also. So हम buy करेंगे Asian Paint को if it does not come down and it bounces back above 1535, your stop loss will be 1525. First target that would be in Asian Paint will be 1550. Second target hoga 1560 ka. And if in case it start trading, jaise humne socha hai ki wo niche jayega, to hum us support ke niche se buy sell karenge. Support hai around 1520 to 1520, then we will wait for it to break 1518. Your support, then stop loss will be 1528. Target will be 1500 and 1490 as the second target. मेरे वर्कशॉप्स का एक कैलेंडर, एक अपकमिंग वर्कशॉप्स, चेन्नई, बेंगलोर, देन दिल्ली अगस्त 24 एंड 25, गुवाहाटी अगस्त 31 एंड सितंबर 1, सितंबर 14 एंड 15 दैट विल बी मुंबई दादर. एंड अगर आपको ज़्यादा समझ जानना है ट्रेनिंग के बारे में, क्या हम पढ़ाते हैं, क्या करते हैं, देन यू कैन कॉल अस ऑन 9711411007. अगला है मेरा कोल इंडिया. कोल इंडिया आफ्टर दिस फॉल, देखिए लास्ट टाइम भी कोल इंडिया ने दिस हैज गिवन अ गुड मूवमेंट, लेकिन ऊपर नहीं जा पाया. सो विल ट्राई वंस अगेन दैट अगर ये कोल इंडिया वापस एक अच्छी मूवमेंट देता है, राइट, ऑन द अपसाइड आफ्टर दिस बिग फॉल,
देन वी विल हैव अ गुड बाय ऑन द अपसाइड. कोल इंडिया का डिसइन्वेस्टमेंट का जो बात हुआ था, आफ्टर दैट इट स्टार्टेड फॉलिंग एंड सिंस देन इट इज फॉलिंग कंटिन्यूसली. सो वी हैव टू वेट फॉर इट कि वो थोड़ा सा अप मूवमेंट दे, राइट. सो वी विल बी बाइंग कोल इंडिया अबाउट 203. योर स्टॉप लॉस विल बी 201. योर फर्स्ट टारगेट हियर विल बी 205 एंड सेकेंड टारगेट विल बी 207. एंड इफ इट स्टार्ट ट्रेडिंग बिलो 198 देन सेल इट विद अ स्टॉप लॉस ऑफ 200 एंड योर फर्स्ट टारगेट विल बी 196 एंड 194 एज अ सेकेंड टारगेट. एंड गाइज मेरा ऑनलाइन वर्कशॉप्स एवरीडे चलता है. इन केस यू वांट टू लर्न, देखिए एंट्री एग्जिट एक छोटा सा वर्ड नहीं है. एंट्री एग्जिट इज ऑल अबाउट द राइट डायरेक्शन. जैसे मैंने कल आपको बताया था कि निफ्टी विल बी हैविंग अ गुड वॉलेटिलिटी टूडे, बट इफ यू विल पिक द राइट डायरेक्शन एंड इट डज नॉट गो एनीवेयर, इट केम डाउन, वी पिक द राइट डायरेक्शन सेलिंग साइड, उसके बाद जस्ट कीप ऑन फिडलिंग अप डाउन एंड डज नॉट मूव एनीवेयर. ओके, सो वी विल बी टॉकिंग अबाउट द एंट्री एंड एग्जिट ऑन इक्विटी फ्यूचर ऑप्शंस. ओके, एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी विल बी बिल्डिंग द स्ट्रेटजी, वी विल बी बिल्डिंग द ट्रेड सेटअप्स. आज आप इक्विटी में बाय कर रहे हैं, कल हम इक्विटी में फ्यूचर्स में जाएंगे, तो उसके लिए थोड़ा सा आपको नॉलेज ज्यादा होना चाहिए, तभी आपको वो क्लियर होगा, राइट. सो इफ इन केस यू आर लुकिंग फॉर इट देन यू कैन कॉल मी और व्हाट्सएप मी टू नो अबाउट इट फर्दर. और डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड इफ यू वॉन्ट फर्दर एनालिसिस इन द लाइव मार्केट तो आप मुझे ज्वाइन कीजिए मेरे टेलीग्राम चैनल पे जिसका नाम है वूडू ट्रेनिंग्स. आपको सर्च करना है, इसमें कोई चार्ज नहीं है. और हाँ, व्हेन यू गाइस आस्क मी दैट इज इट पॉसिबल टू अर्न 3,000 to 4,000 पर डे, यस. सो आई विल बी शोइंग यू दैट एवरेज 3,000 to 4,000 इस मंथ में, उससे ज्यादा आई विल बी शोइंग यू, राइट. सो टुडे आई डोंट हैव मच, राइट. आई जस्ट हैव टू स्नैपशॉट्स व्हिच आई विल शेयर ऑन टेलीग्राम. आई डोंट आस्क हूएवर सेंड्स मी, आई ऑलवेज share those snapshots with you, right? So if in case you're looking for it, then we can move further. Okay, aur agla mera stock hai Just Dial ka. So Just Dial mein bhi same jo Coal India ka pattern hai, same Coal India, all right. So we're going to buy Just Dial above 705. Stop loss we will be keeping is 698. First target hoga hamara 715 ka aur second target hoga 722 ka. एंड इफ इन केस जस्ट डायल स्टार्ट ट्रेडिंग बिलो 695 तो सेलिंग अपॉर्चुनिटी आएगा. कीप अ स्टॉप लॉस ऑफ 702 एंड सेल इट. योर टारगेट हियर वुड बी 685 एंड 680 इज द सेकंड टारगेट. ऑलराइट, एक छोटा सा निफ्टी के लिए मैं बता देता हूँ. निफ्टी में एक रिवर्सल पैटर्न फॉर्म हुआ है, राइट. गैप डाउन हुआ था, गैप डाउन के बाद इफ यू लुक एट दिस, दिस इज कॉल्ड हैमर. ओके, हैमर बना है और एक अच्छे साइन के साथ बना है. व्हाई दिस इज अ गुड साइन, बिकॉज निफ्टी में जो साइन हुआ है वो 850 के ऊपर का क्लोजिंग हुआ है, 10,862 का क्लोजिंग है, विच मींस इट इज अबाउ 860, राइट. तो अब हम इसको क्या करेंगे, वी विल बी वेटिंग फॉर इट टू ब्रेक 11,000. हम उससे पहले ट्रेड नहीं लेंगे जब तक वो 11,000 को क्रॉस नहीं करेगा, राइट. और सेलिंग साइड में वंस अगेन इफ इट विल स्टार्ट ट्रेडिंग बिलो दिस 850 और 10,835, तो वंस अगेन द सेलिंग विल बी देयर. ओके, आज भी अगर मैं दिखाऊं आपको, राइट, ये छोटा सा न्यूज आ रहा है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री इज टू मीट एमएसएमई रिप्रेजेंटेटिव ऑन August 6th, जो कि टुमारो. देन ऑटो सेक्टर, बिकॉज द मोस्ट बीटन डाउन ऑटो सेक्टर इज August 7th, सॉरी दिस ऑटो सेक्टर, तो उसको दे विल बी शी विल बी मीटिंग द ऑटो सेक्टर रिप्रेजेंटेटिव्स ऑन August 7th, देन इंडस्ट्री लीडर्स ऑन August 8th एंड FM टू मीट फाइनेंशियल सेक्टर रिप्रेजेंटेटिव ऑन 9th एंड होम बायर्स ऑन 11th. सो ये कुछ न्यूज आ रहा है, राइट. सो FII हैज सोल्ड 2016 करोड़ टुडे एंड DII बॉट 1871 ओनली, विच मीन्स देर इज अ गैप ऑफ अराउंड 13 करोड़ ऑल्सो. अभी तो DIA लगातार बाय कर रहा है, सो थिंक अबाउट व्हेन द DI विल स्टार्ट सेलिंग इट. ओके, सो ऑफ कोर्स दिस न्यूज आई थिंक विल वंस अगेन पुश द मार्केट फॉर टुमारो. और ये बता रहा है कि ये जो है दिस स्कैंडल इज टेलिंग अस, राइट. सो आई एम श्योर दैट दिस इज गोइंग टू हेल्प यू आउट
And guys, if you have any question queries, you can always write down your questions in the comment box below the video. And do let me know if you like the videos and the content and all. And anything you feel you want to share, you're most welcome there. All right. Take care, everyone. Have a nice day.